गले में खुजली के साथ तेज और सूखी खांसी। खांसी के कारण सीने में दर्द है। सिरप से आराम नहीं मिल रहा है। खांसी जो आपको सोने नहीं देगी। हर बदलते मौसम के साथ आने वाली खांसी। सामग्री: 2 काली मिर्च, 2 इलायची, 1 बड़ा चम्मच अदरक का रस, 1 बड़ा चम्मच शहद। निर्देश: काली मिर्च और इलायची को हल्का सा मसलकर उनका सार निकाल लें। इन्हें एक छोटे कटोरे में अदरक के रस और शहद के साथ मिलाएं। अच्छी तरह मिलाएं जब तक कि ये पूरी तरह मिल न जाए। मिश्रण को धीरे धीरे चाटते हुए सेवन करें। इसे लेने के तुरंत बाद पानी न पिए। मात्रा: सर्वोत्तम परिणामों के लिए इस उपाय को दिन में 3 से 4 बार लें।